सो फ्रेंड्स, कुछ दिन से क्वेश्चन आ रहे थे कि हमारे डॉग को कफ़ हो गया है और या फिर फ़ीवर की वजह से वो खांस रहा है, तो उसे क्या मेडिसिन दिया जाए। तो ये हमारे सामने एक सिरप है जो कि बहुत यूज़फुल है आपके डॉग के लिए। और बेसिकली ज़्यादातर छोटे डॉग्स में ज़्यादा खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है, कफ़ की प्रॉब्लम जिसको कहते हैं मेनली। पग हमारा डॉग है, उसको भी ऐसी प्रॉब्लम आ रही थी, तो हमने 2-3 कंपनी का कफ़ सिरप यूज़ किया, लेकिन ये जो कफ़ सिरप है ये सबसे बेस्ट मेरे को लगा। क्योंकि ये मैं 2 टाइम दिया, उसके बाद से कफ़ में जो खांसी आ रही थी उसमें बहुत कमी मतलब आ गई। तो आप भी ये ट्राई कर सकते हैं। और बाकी अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।